मम्मा बारिश हो रही है, लग रहा है छुट्टी है आज। मैम आज बारिश में आ ही नहीं सकती है। स्कूल में आज पूरा पानी भर गया होगा। छी! मम्मी एक बार फिर से सोच लो, बच्चे लोगों को जल्दी जुकाम हो जाता है। मम्मी टॉली वाला नहीं आया है, पापा छोड़ेंगे। ओके। मम्मी मम्मी रेनी डे हो गया, अब मैं कार्टून नेटवर्क देखूं।